जैसे नंगे पांव फटे पुराने कपड़ों वाले बच्चे, जैसे नंगे पांव फटे पुराने कपड़ों वाले बच्चे किसी दुकान के बंद शीशे से पैरों लगकर दिल को अच्छी लगने वाली महंगी चीजें तकते हैं ना। मैं भी तुमको यूं ही अक्सर तकता रहता हूँ, मैं भी तुमको यूं ही अक्सर तकता रहता हूँ।